अधिकारियों से न तो इस बारे में मंजूरी दी गई, न उनको इस बारे में जानकारी दी। हालांकि एडीजी ने ये तो माना कि संघ और इससे जुड़े नेताओं की सुरक्षा और उन पर खतरे को लेकर पुलिस को कुछ रिपोर्ट मिले थे, लेकिन सुरक्षा जैसे गंभीर मामले को एसपी ने किस तरीके से हैंडल किया जैसी इंफॉर्मेशन पर उन्होंने आज इस मामले की जांच करके एसपी के खिलाफ कार्रवाई की। जिस तरीके से पुलिस अधीक्षक ने इस पूरे मामले को प्रोसेस बहुत टेस्टी है खाना। अरे अरे काय करते सब्जी के साथ